इस वीडियो में हम एक ऐसा एरोप्लेन बनाएंगे जिसे उड़ाने के बाद वह कुछ इस प्रकार घूमकर वापस अपने ही हाथों में आ जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो जरूर पसंद आई होगी और हमारी तरह आपने भी इस तरह का घूमकर वापस आने वाला प्लान बना लिया होगा। अगर आपने भी ऐसा प्लान बना लिया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें
क्योंकि इसी तरह के वीडियो हम हमारे इस चैनल पर अपलोड करते हैं।